सब्सक्राइब करें घर गृहस्थी चैनल को, ये बिल्कुल फ्री है और बेल बटन पर क्लिक करें मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल घर गृहस्थी। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं खांसी के बारे में। खांसी एक सामान्य रोग है, कभी भी किसी को भी, बड़ों को, बच्चों को बहुत ही आसानी से हो जाता है। खासकर सर्दी या बरसात के मौसम में मौसम बदलने पर ऐसी समस्या बड़ी आम है। तो आज हम बताने वाले हैं कि आप कौन से घरेलू नुस्खे अपनाकर इसका इलाज बड़े ही आसानी से घर पर ही कर सकते हैं और आपको दवाओं की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। सबसे पहला उपाय और बहुत ही आसान उपाय है जो सबके घर में मिल जाता है, वो है अदरक। अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा आप मुंह में रख लीजिए और कुछ देर तक चूसिए। थोड़ा ही रस जैसे ही आपके गले में जाएगा, कुछ ही देर में आपको खांसी आना बंद हो जाएगी। दूसरी एक खांसी होती है काली खांसी। इसका देसी इलाज के लिए आप 1 चम्मच अदरक का रस लीजिए और 1 चम्मच पान का रस लीजिए। दोनों को मिलाइए। अब इसमें शहद या गुड़ कुछ भी थोड़ा सा डाल लें इसको मीठा करने के लिए, और इस मिश्रण को गुनगुना करके सेवन करिए। कुछ ही मिनटों में खांसी आना बंद हो जाती है। खांसी जल्दी ठीक करने के लिए अचूक दवा है, स्पेशली काली खांसी के लिए तो बहुत ही अच्छा उपाय है ये। नंबर 3, खांसी अगर आपको है तो आप अनार के रस को हल्का सा गुनगुना करके इसका सेवन करिए, इससे भी खांसी बहुत जल्दी दूर हो जाती है। नंबर 4, काली मिर्च को मुंह में रखकर चूसने से भी खांसी में आराम मिल जाता है, बहुत ही जल्दी खांसी ठीक हो जाती है। पांचवा उपाय है खांसी दूर करने के लिए, जो ज्यादातर लोगों को पता होगा और बच्चों के लिए काफी आसान है क्योंकि बच्चे कड़वी या तीखी चीजें खाना पसंद नहीं करते, तो वो है शहद। बच्चों और बड़ों दोनों के लिए ही ये उपाय फायदेमंद है। दिन में 3 बार 1 चम्मच शहद का सेवन करने से खांसी ठीक होती है। अगर आपको रात को सोते समय अधिक खांसी आती है तो सोने से पहले 2 चम्मच शहद का सेवन करके आप सोएं, आपको खांसी नहीं आएगी। और ये उपाय आप बहुत ही छोटे बच्चे के लिए भी कर सकते हैं क्योंकि शहद के स्वाद के कारण छोटे से छोटा बच्चा भी इसका सेवन आसानी से कर लेता है। नंबर 6 है, 1/4 चम्मच दालचीनी का पाउडर लीजिए और उसमें आधा चम्मच शहद मिलाइए और इसको मिलाकर दिन में 2-3 बार आप सेवन करिए, आपकी खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। सातवां और आसान उपाय है जो काफी लोगों को पता भी होगा, कि अगर आपको रात को बार बार खांसी आती है, आप सो नहीं पाते हैं, तो मुंह में 1 या 2 लौंग रख के इसे हल्का सा चबा लें और बचा हुआ मुंह में ही रखा रहने दें। इसका रस धीरे धीरे आपके गले में जाता रहेगा, कुछ ही देर में खांसी बंद हो जाएगी और आप बहुत आराम से सो जाएंगे। जब तक ये लौंग आपके मुंह में रहेगी आपको खांसी नहीं आएगी। आठवां उपाय है तुलसी और अदरक की चाय। तुलसी और अदरक की चाय एक बहुत ही बढ़िया उपाय है जो कि स्वादिष्ट भी है और आपको खांसी हो या जुकाम दोनों ही को रोकने में और ठीक करने में आपको फायदा करेगा। नवा उपाय है गुनगुना पानी। अगर आपके गले में कफ हो तो आप गुनगुना पानी पीजिए, इससे बलगम भी साफ हो जाता है और गले की सूजन और दर्द में भी आराम मिलता है। 10वां उपाय है बहुत ही बढ़िया और आसान। आधा चम्मच शहद में आधा चम्मच प्याज का रस मिलाकर हल्का सा गुनगुना करके लीजिए। ये भी आपकी किसी भी तरह की खांसी को बड़े आसानी से ठीक कर देता है। 11वां और आसान उपाय है एक काढ़ा। आपको तुलसी, अदरक और काली मिर्च को मिलाकर पानी में उबालकर 1 कप काढ़ा जैसा तैयार कर लेना है और इसको हल्का सा गरम गरम ही आपको दिन में 2 बार पीना है। इससे भी आपको बहुत फायदा मिलेगा। और 12वां और बहुत ही स्वादिष्ट उपाय है देसी घी से बना हुआ बेसन का हलवा। ये भी सूखी खांसी में काफी फायदा करता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप इन उपायों को अपना के अपनी खांसी की समस्या जल्द ही ठीक कर लेंगे।